एक एयर होस्टेस की जिंदगी कितनी मुश्किल होती है, उसे क्या क्या झेलना पड़ता है, बताता हूँ। इमेजिन करके देखो कि आप एक ऐसा काम कर रहे हो जिसमें आपको लगातार मुस्कुराते रहना है, चाहे आपकी पर्सनल लाइफ में कुछ भी चल रहा हो। अपना सारा स्ट्रेस टेंशन भूलकर आपको हजारों लोगों को नमस्ते करना है, उनकी पसंद नापसंद को समझना है। और एक एयर होस्टेस यही करती है, वो भी रोज। लेकिन इसके बावजूद कभी कभी एक एयर होस्टेस को कुछ ऐसे पैसेंजर से डील करना पड़ता है जो उन्हें हरास करते हैं, अकड़ कर बात करते, इवन गालियां तक देते हैं। और ये एक एयर होस्टेस की जिंदगी का रोज का सच है। क्या ये जानकर भी आप कभी एयर होस्टेस बनना चाहोगे? कमेंट करके बताओ।